सो हे गाइस, वेलकम बैक टू द चैनल। तो होप करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे, मैं भी बहुत अच्छा हूँ। जैसे भी अब देखना, मैं नीचे से अभी कोरियर लेके आया हूँ। जस्ट अभी कोरियर आया, ये बॉक्स आया है, तो मैं बॉक्स लेके आया अभी, तो जिसका था मुझे बहुत दिनों से इंतज़ार। तो एक्चुअली मैंने अपने इंटरसेप्टर के लिए एग्जॉस्ट मंगाई थी पावर एज परफॉर्मेंस से, तो उन्होंने आज भेज दिए हैं। और बढ़िया ऑसम वाले एग्जॉस्ट हैं, ये डायनो टेस्टेड हैं। और अभी देखते हैं, जहाँ तक कि उन्होंने जो फीचर्स बताए हैं हम अभी आपको बताएंगे। तो जो मैंने एग्जॉस्ट मंगाया है ये ग्लॉसी फिनिश में है, और इसमें दो टाइप के आते हैं। तो पहले बॉक्स खोलते हैं, फिर आपको दिखाता हूँ कैसा क्या है जादू और क्या होने वाला है चेंज। तो मेरी बाइक की आवाज़ में फ़र्क पता चल जाएगा। तो अभी इसको अनबॉक्स करेंगे और इसको इंस्टॉल भी करेंगे। और अगर आप इंस्टाग्राम पे फॉलो करते हो तो उनको पहले अपडेट मिल जाता है कि कैसे कौन सा प्रोडक्ट आ गया है, क्योंकि वहाँ मैं पहले अपडेट डालता हूँ। ये वीडियो तो बहुत टाइम के बाद आती है, तो जिसने भी फॉलो नहीं किया तो फॉलो कर लेना मुझे इंस्टाग्राम पे। तो चलो करते हैं अनबॉक्स। तो अभी मैं घर के बाहर पार्क में आ गया हूँ, तो यहाँ करते हैं, प्रोडक्ट दिखाते हैं। रोशनी अच्छी है क्योंकि घर के अंदर लाइटिंग ज़्यादा अच्छी नहीं, तो वहाँ मज़ा नहीं आ रहा था। तो यहाँ पे करके अनबॉक्सिंग मज़ा आएगा। सो फाइनली एग्जॉस्ट बाहर आ चुके हैं। ओ भाई साहब, क्या बात है। सो यह है पावर रिच परफॉर्मेंस के एग्जॉस्ट। तो ये एग्जॉस्ट है, फटाफट खोलते हैं इन्हें। सो गाइस, ये हैं अपने फाइनली एग्जॉस्ट, और स्टॉक से मेरे को लगता है लाइट होंगे और क्रोम फिनिश में है, अच्छे लग रहे हैं देखने में, दोनों बढ़िया लग रहे हैं। तो इंस्टॉल करते हैं। इसके अंदर हमें डीबी किलर भी मिलता है। तो यहाँ पे एक स्क्रू लगा है, यहाँ से ये एलन की एक स्क्रू है, तो ये खुल जाएगा और ये डीबी किलर बाहर आ जाएगा। तो अभी चलते हैं, इसको इंस्टॉल करवाते हैं बाहर चल के। ईजी टू इंस्टॉल है, जो हमारी स्टॉक प्लेट है उसी के ऊपर इंस्टॉल हो जाएगा ये। और ये चीज़ मेरे को बहुत बढ़िया लगी, काफ़ी एग्जॉस्ट में क्या है कि यहाँ पे वो आता है जो आपका कवरिंग नहीं रहती है, तो इन्होंने ऑलरेडी कवर बना के दिया है, जिससे हमारे लुक्स वगैरह ख़राब ना हो। स्टॉक की जगह प्लेट लगे, क्योंकि काफ़ी एग्जॉस्ट में स्टॉक प्लेट लगती है और स्टॉक प्लेट साइज़ की नहीं होती, अच्छी नहीं लगती है। तो ये इन्होंने मैचिंग लगा के दी, अच्छी लग रही है देखने में। तो इंस्टॉल करते हैं, आवाज़ देखते हैं कैसी है इसकी। सो ये है उनकी बुकलेट, उन्होंने एक्चुअली बताया इसमें हमारे डायनो टेस्टेड हैं ये एग्जॉस्ट, और ये सारी डिटेल्स दी हुई है। ये वेलकम नोट दिया हुआ है एक तरह से, और ये एग्जॉस्ट वारंटी कार्ड है हमारे। सो पावर एज के एग्जॉस्ट ये हमारे हैं, स्लिप ऑन एग्जॉस्ट हैं इंटरसेप्टर 650 के लिए, और कॉस्ट करते हैं 14,990, 14,990 कॉस्ट करते हैं ये। और यहाँ पे डिटेल्स दी हुई है सारी उनकी, जो मैन्युफैक्चरर हैं उनसे आप ऑर्डर भी कर सकते हैं। बाकी मैं डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, जहाँ से आप ऑर्डर कर सकते हैं। तो चलते हैं फटाफट इसको इंस्टॉल करते हैं और देखते हैं कैसी है आवाज़। सो गाइस, अब बाइक में इंस्टॉल करते हैं एग्जॉस्ट को। तो बहुत ही ईजी है इंस्टॉल करना। मैं भी लेके आया हूँ पास में, सर्विस सेंटर मैकेनिक के पास लेके आया हूँ इसे। तो यहाँ पे ये बोल्ट लगे इसके पीछे, वो खोलेंगे और उसके बाद ये बोल्ट खुल जाएंगे, और यही क्लैंप हमारे इस वाले एग्जॉस्ट पे माउंट हो जाएगा। इसी क्लैंप से ये वाले लग जाएंगे, कोई अलग से हमें काम नहीं, बहुत आसान है, DIY है, खुद ही लगाऊंगा। मैं भी खुद ही इनको खोलने जा रहा हूँ। तो यहाँ से इनको खोल देना है और इन्हीं क्लैंप्स के ऊपर एक फिट लग जाएगा। तो फटाफट इसको खोलते हैं और हमारे तो गाइस, दोनों एग्जॉस्ट निकाल दिए हैं, बड़ी मेहनत लग गई, गर्मी आ रही है। तो अभी दिखाते हैं अभी एग्जॉस्ट निकाल के आवाज़ कैसे आती है। भाई स्टार्ट करनी पड़ेगी सर। तो एग्जॉस्ट निकल चुके हैं, इधर का भी और इधर का भी। तो लेट्स लिसन। क्या हो गया अंदर से निकल के कैसे आ गए? अरे ये वाला साउंड नहीं बोल, जो भी एग्जॉस्ट में अभी लगाएंगे, थोड़ा सबर तो करो। अंदर से कैसे निकल के आ गए आवाज़ सुन के? सो गाइस, ये है स्टॉक प्लेट जो हमारे स्टॉक एग्जॉस्ट पे लगी हुई होती है। ये यहाँ पे
लगी हुई होती है एग्जॉस्ट में। इस जगह पे इंस्टॉल रहती है स्टॉक प्लेट, तो यही प्लेट निकल के यहाँ पे इंस्टॉल हो जाएगी इस जगह पे, और ये ईजी टू इंस्टॉल है, बिल्कुल बहुत ही आसान इंस्टॉलेशन है। सेम वही प्लेट इंस्टॉल हो जाती है। हाँ जी भाई, कैसे लगे? बढ़िया है भाई। सही है, बढ़िया, मज़ा आ गया। चलो हमारी बारी टेस्ट राइड करने। सो है गाइस, कल तो रात हो चुकी थी, बहुत ज़्यादा अंधेरा हो गया था, तो मैं एग्जॉस्ट दिखा नहीं पाया अच्छे से आपको, और अच्छे से आवाज़ भी सुना नहीं पाया। मैं फ्लाईबेस वगैरह दूंगा इसमें। तो एग्जॉस्ट इंस्टॉल हो चुके हैं, देखो कैसे लग रहे हैं। मुझे तो बहुत खूबसूरत लग रहे हैं, और मतलब स्टॉक जैसे ही हैं। कोई अलग से ऐसा नहीं लग रहा कि अलग से कोई ख़तरनाक से एग्जॉस्ट लगा हुआ है इसमें, पता चल रहा हो, ऐसा कुछ भी नहीं है। बहुत बढ़िया लग रहे हैं। मैंने इसको चलाया है करीबन, आज सुबह मैंने अच्छे से चलाया, इसको एक्सप्लोर किया है, तो आवाज़ बहुत बढ़िया दे रहा है। ऐसा नहीं है बहुत ज़्यादा लाउड आवाज़ आ रही है, आवाज़ बिल्कुल बढ़िया आ रही है। अगर आप सोचते हैं कि चलान कट जाएगा, चलान मेरे को लगता नहीं इतना कटे, क्योंकि ज़्यादा नोटिसेबल नहीं है इतनी लाउड। डीबी किलर लगाने के बाद बहुत बढ़िया आवाज़ आती है, और आपको चलाने में बढ़िया फील आ जाती है। और बिना डीबी किलर के तो पूछो मत भाई, मज़ा सा आ जाता है। सो ये एग्जॉस्ट में दिखाता हूँ आपको, ये डायनो टेस्टेड एग्जॉस्ट है, मतलब अच्छे से टेस्ट करा हुआ है कि इसमें परफॉर्मेंस में गेन आता है, हमारे इनिशियल पिकअप में भी गेन आता है। तो मैं यहाँ पे चार्ट डाल दूँगा, जिसमें आपको पता चल जाएगा कितना गेन और क्या डिफरेंस है हमारे स्टॉक एग्जॉस्ट में और इस एग्जॉस्ट के पावर में, और कितना फ़र्क आ रहा है। तो बड़ा ही खूबसूरत से लग रहे हैं एग्जॉस्ट, और ये नोटिसेबल भी नहीं है। सो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डाल दूंगा जहाँ से आप इसको परचेज़ कर सकते हैं। सारी कॉन्टैक्ट डिटेल्स वगैरह सब डाल दूंगा, तो आप वहाँ से परचेज़ कर सकते हैं, और आप मेरा रेफरेंस देंगे तो आपको डिस्काउंट भी मिलेगा। तो फिर मैं आपको दिखाता हूँ कुछ सिनेमैटिक शॉट्स, जिसमें आपको दिखाऊंगा मेरे एग्जॉस्ट कैसे लग रहे हैं, बहुत ही खूबसूरत लग रहे हैं। और कुछ आपको दे दूँगा फ्लाई बाय, जिसमें पता चलेगा एग्जॉस्ट कैसे हैं डीबी किलर के साथ और विदाउट डीबी किलर। तो भाई ऑन करो, अभी डीबी किलर इंस्टॉल्ड है। तो जैसे कि सुना, बहुत ही बढ़िया साउंड कर रहे हैं, मज़ा आ रहा है चलाने में, और आपको एवरेज में भी फ़र्क नहीं आएगा। एक्चुअली फ़र्क जब आएगा एवरेज में, क्योंकि जब एग्जॉस्ट लगता है ना तो रेव ज़्यादा करते हैं, तो इसलिए एवरेज कम होती है। वैसे कोई डिफरेंस नहीं है एग्जॉस्ट की, इसको लगाने से एवरेज में कोई डिफरेंस नहीं आएगा, और बढ़िया पिकअप भी बढ़ जाता है आपका। सो फिर गाइस, अब देखो इसके सिनेमैटिक शॉट। तो गाइस होप करता हूँ आप लोगों को अच्छे शॉट्स बहुत अच्छे लगेंगे। मैंने 50 mm से शूट करे हैं, बहुत बढ़िया शॉट्स आए हैं। तो भाई बहुत ही बढ़िया लग रहा है एग्जॉस्ट इंस्टॉल होने के बाद, मज़ा आ गया। और अभी मैं इसको फ्लाई बाय दूंगा, तो बताना फ्लाई बाय में कैसा लग रहा है। और 50 mm से ले रहा हूँ, अब माइक बहुत दूर है, तो होप करता हूँ ऑडियो अच्छी आ रही होगी। और लिंक्स मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आज जाके परचेज कर सकते हो आप। तो देखो इसके फ्लाई बाय। सो गाइस, नमन जा रहा है बाइक चलाने, और मैं आपको दूंगा फ्लाई बाय। तो अभी डीबी किलर्स इंस्टॉल है। क्या ले जा भाई। सो गाइस, ये आवाज़ थी डीबी किलर के साथ। तो अब हम इसका डीबी किलर निकालते हैं और देखते हैं सच्चाई से सामना कैसी आवाज़ आ रही है। बस तो भाई कैसे लगा चला के? मज़ा आ गया। मज़ा आ गया। तो अब डीबी किलर निकालते हैं और चलाएंगे, फिर आपको सुनाते हैं आवाज़। सो गाइस, डीबी किलर निकालने की कुछ नहीं करना, बस ये स्क्रू लगा हुआ है, इसको खोलना है और आपका एग्जॉस्ट बाहर आ जाएगा। सो गाइस, ये छोटा सा बोल्ट है, और हमारे एग्जॉस्ट के साथ एलन की भी आती है इसको खोलने के लिए और बंद करने के लिए। तो नमन निकाल फटाफट, डीबी किलर निकालो।
तो गाइस दोनों डीबी कलर्स निकाल दिए हैं, तो अब आ गया सच्चाई के सामने। नमन स्टार्ट कर भाई, सुना लो कैसी आवाज़ आ रही है भाई, आवाज़ बेसी लग रही है, तो भाई रेव करो आराम से आराम से। तो भाई ले जा भाई। सो ये एग्जॉस्ट इतने ज़्यादा नोटिसेबल नहीं है, मतलब ये देखने में बिल्कुल स्टॉक जैसे सिमिलर ही लगते हैं, और आवाज़ भी कुछ ज़्यादा लाउड नहीं है, क्योंकि बाकी कंपनीज मैंने देखे हैं बहुत ही ज़्यादा लाउड और कान में चुभने वाली आवाज़ होती है। तो वो कान में चुभने वाली आवाज़ नहीं है इसमें, जो कानों को बहुत इरिटेट करती है वो वाली आवाज़ नहीं है, बेसी आवाज़ है बिल्कुल बढ़िया वाली, जिससे सुन के मज़ा आ जाता है। तो इसका लिंक है डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से ले सकते हैं। सो अगर आप डीबी किलर लगा लेते हैं तो आपका चालान नहीं कटेगा, और ये है कि रूल्स के अंदर की वॉइस इतनी डाउन आ जाती है डीबी किलर के बाद कि आपको लोगों को इफेक्ट नहीं करेगी, और डीबी किलर हटाने के बाद भी इतना नोटिसेबल नहीं है। तो मैं तो रिकमेंड करूँगा, क्योंकि ये जो बाकी कंपनी से एग्जॉस्ट हैं लोगों के चालान कट रहे हैं, उससे मैं बहुत बेटर बताऊँगा इनको, क्योंकि आवाज़ भी बहुत बढ़िया, आपको फील बहुत बढ़िया आते चलाने में। तो होप करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, और वीडियो शेयर भी करना आपको लगे। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, और इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लेना, नीचे चैनल का इंस्टाग्राम का मेरा हैंडल आ रहा होगा, तो इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो मेरे को भी। ओके, इसको भी कर लेना। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, होप करता हूँ आप सबको वीडियो अच्छी लगी होगी। तो टिल देन दिस इज़ हर्षद साइनिंग ऑफ विद नमन शर्मा। इसने मेरे साथ शूट कराया, अच्छी वीडियो बनाई है, मज़ा आ गया। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, बाय बाय। You'll never get the shock.